हेलो डियर फ्रेंड्स, माई सेल्फ Dr.Sk सिंह एंड वेलकम टू माई चैनल मेडिको लाइफ। चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का मेडिसिन है कफ सिरप पे, जो कि मेरे पास अवेलेबल है, एक एडल्ट का और एक बच्चों का। तो स्टार्ट करते हैं वन बाई वन। कंपोजिशन देखते हैं क्या है इसमें। एक कफ स्टार्ट LS के नाम से आता है और एक कफरेस्ट PD है, ड्रॉप छोटे बच्चों का। और इसका कंपोजिशन लिवोसल्ब्यूटामोल, एम्ब्रोक्सोल, HCl और गुएफेंसिन, इतना कंपोजिशन है। सेम इसमें भी कंपोजिशन वही है। तो चलिए वन बाई वन देखते हैं कंपोजिशन, इसका क्या काम है। तो एम्ब्रोक्सोल दोस्तों, एम्ब्रोक्सोल का काम है म्यूकोलाइटिक एजेंट के रूप में काम करता है। जैसे कि एम्ब्रोक्सोल जो है वो जो भी बलगम है, कफ है, म्यूकस, उसको जो है पतला करने में हेल्प करता है, थीन करके निकालने में हेल्प करता है। तो एम्ब्रोक्सोल हो गया। और दोस्तों इसका लिवोसल्ब्यूटामोल जो है वो लिवोसल्ब्यूटामोल ब्रोंकोडायलेटर होता है, जो कि अगर अस्थमा पेशेंट को अगर खांसी लग जाए विथ कफ के साथ तो सांस लेने में काफ़ी तकलीफ होती है, तो उसके लिए दोस्तों इसमें लिवोसल्ब्यूटामोल है, जो कि ब्रोंकोडायलेटर है, जो कि वो ब्रोंक्यूल को डायलेट कर देगा ताकि वो आसानी से ब्रीदिंग ले सके। तो चलिए दोस्तों, नेक्स्ट है गुएफेंसिन। इसका काम है दोस्तों स्टिकनेस को, म्यूकस के स्टिकनेस को डिक्रीज करता है, रोकता है, ताकि वो आसानी से बाहर निकल सके शरीर से। तो चलिए दोस्तों, एडल्ट का 100 ml का सिरप हो गया, कफ सिरप, और ये बच्चों का 15 ml का हो गया। तो एडल्ट में अगर आप ले सकते हैं, अगर एडल्ट में अगर डोज की बात करें तो 1 या 2 टीस्पून ट्वाइस ए डे ले सकते हैं, और बच्चे में 1 टीस्पून 1 या 2 टीस्पून ए डे। ठीक है दोस्तों, अब इसका बात करें प्राइस की, तो प्राइस 90 रुपीज़ का है। तो और दोस्तों, कोई भी मेडिसिन बिना डॉक्टरी सलाह के न लें, इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट भी जान लें। तो इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट है नोजिया, वोमिटिंग, डायरिया, डिजीनेस, थकान, मसल्स क्रैम्प हो सकते हैं, मसल्स में दर्द, एंड इंक्रीज हार्ट रेट। इसके हार्ट रेट भी इंक्रीज हो सकते हैं साइड इफेक्ट के बाद। तो चलिए दोस्तों, वीडियो यहाँ पर ख़त्म हुआ। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करें, और प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड हिट ए बेल आइकन टू गेट ए लेटेस्ट वीडियो।